फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में जैसे आप कोई भी रील्स देखते हैं और ऑटोमेटिक किस तरह से आपके जो होता है रील्स में आवाज़ नहीं आ रही है, इस तरह से दिस रील हैव बीन नो साउंड शो करता है और आपका जो होता है रील्स का वीडियो में जो होता है चल नहीं रहा है और आप रील बना देते हैं तो ये प्रॉब्लम आती है फेसबुक में। बिल्कुल आसान तरीके से अपने प्रॉब्लम को फिक्स कर सकेंगे। इसके लिए फ्रेंड इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देखिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। जैसे आपको क्या करना पड़ेगा, पहले अपने मोबाइल के होम स्क्रीन पे आ जाइएगा। मोबाइल के होम स्क्रीन पे आएंगे तो देख सकते हैं फ्रेंड, हम अपने मोबाइल के होम स्क्रीन पे आने के बाद हमारा फेसबुक एप्लीकेशन है जो बग आ रहा है हम फिक्स कर चुके हैं। तो आप भी फिक्स करना चाहते हैं बिल्कुल आसान तरीके से फिक्स कर सकेंगे। जैसे आप कोई भी रील्स देख रहे हैं, जैसे देखते हैं हम रील्स देख रहे हैं, यहाँ से चल रहा है, इस तरह से रील में आवाज़ शो नहीं करता है और आप में रील में आवाज़ नहीं आ रही है। और जैसे देखते हैं यहाँ से साउंड का ऑप्शन है, जैसे यहाँ साउंड ऑफ कर देते हैं तो यहाँ से जैसे देख सकते हैं आवाज़ फुल है तब भी आवाज़ नहीं आ रही है। और यहाँ से जैसे होता है क्या कि जैसे आप रील्स देख रहे हैं और जब इस पर क्लिक कर देते हैं, क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको साउंड का शो करता है तो यहाँ से आप कर देते हैं तो आप में जो होता है आवाज़ नहीं शो करता है, आवाज़ नहीं आती है। और उसमें फिर होता है क्या, नो साउंड शो करता है। तो जैसे ही आपको यहाँ से 3 डॉट का ऑप्शन है, जब इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपको शो करेगा, जो देखते हैं यहाँ से म्यूजिक का स्पीड का ऑप्शन है, क्वालिटी का ऑप्शन है और यहाँ से देखते हैं लैंग्वेज का ऑप्शन है। तो होता है क्या कि फिर अपने मोबाइल में रील बनाते होंगे या किसी रील को देखते होंगे तो गाना का कॉपीराइट आ जाता है और यहाँ से हट जाता है, तो ये प्रॉब्लम आती है। तो हटने के बाद यहाँ से आपको क्या करना पड़ेगा, पहले अपने मोबाइल के यहाँ से न्यू अपडेट आ चुका है तो यहाँ से पहले अपने मोबाइल के यहाँ से प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करिएगा। ओपन करने के बाद यहाँ से आपको सर्च करिएगा फेसबुक। जैसे फेसबुक अपडेट आया होगा तो यहाँ से फेसबुक एप्लीकेशन को अपडेट कर लीजिएगा। जैसे देखते हैं कंप्लीटली हमारा अपडेट है तो यहाँ से इस एप्लीकेशन को आप अपडेट कर लीजिएगा। अपडेट करने के बाद यहाँ से अपने मोबाइल में मेनू बार को ओपन करेंगे और यहाँ से जैसे आपका जो होता है फेसबुक अकाउंट मोनेटाइज होगा तो मोनेटाइज होने से होता है क्या कि आपका जो होता है इसमें कॉपीराइट आता है। तो ये होता है क्या कि फिर आप अपने मोबाइल में यहाँ से देखते हैं इस पर डीपी ऑप्शन पर क्लिक करने हैं और उसके ऊपर से यहाँ से इस तरह से आ जाएंगे। जो रील्स बनाते हैं होंगे वो कॉपीराइट आ जाता है तो गाना हट जाता है। तो गाना हटने के बाद फिर आपको गाना को रिप्लेसमेंट करना है। जैसे देखते हैं यहाँ से इसमें हम जब क्लिक करेंगे तो यहाँ से हमारा नो साउंड शो करता है, इसमें नो साउंड है, जिससे आवाज़ नहीं आती है, न लिखा आता है। तो यहाँ से आपको क्या करना पड़ेगा, जो साउंड हट जाता है, कॉपीराइट आ जाता है तो यहाँ से अपने मोबाइल में यहाँ से जब इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से देखते हैं इस तरह से शो करतेगा। तो यहाँ से आपको रिप्लेसमेंट का ऑप्शन आता है तो रिप्लेसमेंट ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से देखते हैं ऑडियो जो होता है अनेबल यहाँ से शो करता है, रिप्लेसमेंट करने के लिए देता है। और यहाँ से प्राइवेट हो चुका है, अनेबल शो करता है और आप में नो साउंड प्रॉब्लम आती है। तो यहाँ से इस तरह से आपको कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ से कोई भी एक जैसे इस पर सेट करना है, उसको सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से इस अपडेट ऑप्शन पर क्लिक करना है। इस पर अपडेट ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ से अपडेट हो जाएगा। अपडेट होने के बाद देखते हैं हैव बीन, यहाँ से अपडेटिंग हो जाएगा। कुछ मिनट के बाद आपका गाना इस पर चलने लगेगा। इस तरह से फिर आप अपने जो होता है नो साउंड आ रहा है तो बिल्कुल आसान तरीके से अपने प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। और आप अपने जो होता है फेसबुक अकाउंट का जो होता है म्यूजिक नहीं चल रहा है, बिल्कुल आसान तरीके से प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो फ्रेंड, तरीका कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएगा। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। इससे क्या होगा फ्रेंड कि हमारी नई नई वीडियो आपको हमेशा मिलती रहेगी। वीडियो शुरू से लास्ट तक देखने के लिए